सूखी या पुरानी खांसी ने जीना मुश्किल कर दिया है? बार बार बलगम और सांस लेने में दिक्कतें? दवाई खा खा कर थक चुके हो, परेशान हो चुके हो? तो अब आजमाएं यूनानी हर्बल शरबत शरबत इक्सीर सवाल। ये खांसी, गले की जलन और कफ को दूर करता है बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। यानी इसके 0 साइड इफ़ेक्ट है और आप कोई भी किसी भी एज में इसको ले सकते हैं। ये बलगम को पतला करता है, गले को ठंडक और राहत देता है, सांस लेने में आसानी करता है, एलर्जी या धूल से होने वाली खांसी में भी असरदार है। यानी ये बेस्ट है। पूरी वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ बहुत ही कम समय में। कमेंट में लिंक डाल दिया है, जल्दी से जाकर देख लो और लाइक भी कर दो।